हाय गाइस, जैसा कि आप लोगों ने पिछली वीडियो में देखा था, हमने ऑस्कल्टेशन के बारे में शॉर्ट में बताया था। आज हम आप लोगों को प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे ऑस्कल्टेशन किसे बोलते हैं। बहुत सारे लोगों को कमेंट आया था, सर ऑस्कल्टेशन क्या होता है, हमें प्रैक्टिकल करके दिखाएं। ये देखिए हमारे पेशेंट बैठे हुए हैं। आज हम आपको स्टेथोस्कोप की मदद से दिखाएंगे। जैसे ये देखिए, हमको लंग्स का साउंड सुनना है। ये देखिए हम लोगों ने यहाँ लगाया आला, सांस लीजिए, पे सांस लीजिए। अब हमें मान लीजिए इनका हार्ट बीट सुनना है। अब हम लोग क्या करते हैं, इस पोजीशन पे लगाते हैं सांस को। अब हमको बावेल साउंड सुनना है। मान लीजिए पेट का साउंड सुनना है, बावेल साउंड जिसको बोलते हैं, तो फिर हम इस तरह से सुनते हैं। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से शरीर के अलग अलग हिस्से के साउंड को सुनने को हम लोग ऑस्कल्टेशन बोलते हैं।